1996 में WSI डॉक्टर बिरमल स्वामी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड करके कंपनी इंडिया में स्थापित हुई। उसने भी कई डाइल्यूशन वही अपनी पहचान बनाई और डाइल्यूशन दिए, मदर नेचर दिए, बायोकेमिक दी, साथ में डाइल्यूशन दिया। इसके साथ साथ में कई ढेर सारे उनने पेटेंट आइटम दिए जिनसे होम्योपैथिक में को आगे बढ़ने में बहुत सा योगदान मिला। उसी के बारे में आज बात करने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर NC पांडे, नवीन पांडे, होम्योपैथिक पद्धति से, होम्योपैथिक विधि से समस्या का समाधान बताने के लिए डेली प्रस्तुत होता हूँ। जो आज मैं प्रस्तुत हो रहा हूँ आप लोगों के सामने पर WS और WSI कंपनी की पेटेंट आइटम के बारे में बताने के लिए एक एक करके सारे पेटेंट आइटम के बारे में बताऊँगा आप लोगों को कि कौन कैसा है, कौन किस तरह का है, इसको कैसे यूज करना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, और साथ में मेरे क्या ओपिनियन है WSI और WS कंपनी के पेटेंट के बारे में। जो हमारे चैनल में आज पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और साथ में जो पुराने हमारे लोग हैं या अन्य लोग जो भी आ रहे हैं प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं, क्योंकि जो भी आदमी मेहनत करता है यूट्यूब में चैनल बनाता है उसको लाइक करना बहुत प्यारा लगता है, बहुत लगता है। और साथ में अपने दोस्तों को व्हाट्सएप में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, ट्विटर में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी चीज़ का आपका वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। चलिए जानते हैं। लंग्स हमारी जो है फेफड़े जो है सबसे ज़्यादा टॉक्सिन को निकालते हैं। लंच के लगातार, क्योंकि फिजिकल वर्क नहीं करने की वजह से, खान पान की वजह से लगातार उसमें टॉक्सिन्स निकलने लगते हैं और एक्यूट उसमें कफ होने लगता है। अगर एक्यूट कफ हो रहा है और कफ निकल नहीं पा रहा है और बार बार कफ हो रहा है, कफ बनने की टेंडेंसी हो रही है, तो उसमें WSI कंपनी की एकोनाइट पेंटागन करके आती है, जिसके एक्यूट कफ में और कफ लंच में चिपके रहने में या लंच में कफ लगातार बने रहता है, उसके लिए बहुत बेहतरीन रिजल्ट है। जानते हैं इसमें कौन कौन सी मेडिसिन मिक्स है, कैसे कैसे लेना चाहिए और कितने रुपये MRP क्या, उसके बारे में बात करते हैं। एक तो लंच की परेशानी हो रही है तो एक तो ब्रीथिंग की एक्सरसाइज जरूर करिए, सांस लेने की एक्सरसाइज करिए और कम से कम आधा घंटा पौन घंटा सुबह शाम घूमिए और साथ में गर्म पानी का सेवन करिए। और जो एकोनाइट पेंटागन है इसमें एकोनाइट मिक्स है और साथ में बेरडना मिक्स है, साथ में इसमें ब्रानिया मिक्स है, साथ में फेरम फॉस मिक्स है, साथ में जेल्शियम जैसी बढ़िया बढ़िया मेडिसिन मिक्स हैं, जिसकी कफ होने की टेंडेंसी को पूर्ण रूप से ख़त्म करती है। इसकी डोज जो है 1 गोली सवेरे दिन में शाम को लेनी है। कभी ज़्यादा कफ हो रहा है तो 1 गोली को 3 बार से लेकर 6 बार तक प्रयोग कर सकते हैं, तो बहुत बेहतरीन रिजल्ट दिखा देंगे। इसकी जो MRP में पड़ी है 140 MRP का है और इसकी 1 गोली सवेरे दिन में शाम को लेकर 3 बार से लेकर 6 बार तक प्रयोग कर सकते हैं। नए वीडियो के साथ में कल फिर मिलता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।